दिल्ली से हैं अगली कॉलर, स्वागत है आपका। नमस्ते मैम। जी नमस्कार मैम। नमस्ते वैष्णवी जी। स्वागत है आपका। मेरे दोस्त वाले मैम, एक तो मेरा नाती है तो उसको ना हर महीने खांसी जुकाम हो जाता है। वो डॉक्टरों को दिखाया तो वो कह रहा कि एलर्जी है। और दूसरा सवाल है कि मेरी एलर्जी होती है, हमेशा नहीं होती लेकिन होती है तो आंखों में बहुत ज्यादा खुजली चलती है। तो मैंने आपका नमक जैतून मंगाया तो उसको किसके साथ लो? दो सवाल है। अच्छा, नाती कितना बड़ा है? 4 साल का है। हाँ देखिए, एलर्जी हो सकती है उसे। और जिन लोगों को भी नज़ला, खांसी, छींके, बलगम की शिकायत है, उनको गर्म चीज़ें फ़ायदा करती हैं। गर्म चीज़ें का मतलब ये है कि अदरक, लहसुन, शलजम और पपीता, ये चीकू, सब गर्म चीज़ें हैं, ये खिला सकते हैं। ये नुकसान नहीं देती। और ये नींबू, कच्चा आम, अचार, ये सब चीज़ें नुकसान देती हैं, तो ऐसी चीज़ें ना खिलाया करें। और ये अलसी को हल्का सा भूनकर पाउडर बना लें। 100 ग्राम अलसी ले लें या 200 ग्राम, उसको हल्का सा भूनकर पाउडर बना लें। और जब वो कुछ खाया करे या पिया करे तो इस पाउडर को 2 चुटकी उसके खाने में डाल दिया करें। तो अभी बहुत छोटा है इसलिए मैं हल्का नुस्खा बता रहा हूँ, तो इससे उसका रोग ठीक रहना चाहिए। और दूसरे क्या? खुजली की दिक्कत है, नमक जैतून के साथ क्या ले सकती हैं? अच्छा, खुजली किसी को भी हो, 1 चुटकी नमक जैतून, 1 चुटकी खाने का सोडा और अलसी भूनने को, जैसे मैंने बताया आपको, हल्का सा भूनकर पाउडर बना लें। आधा चम्मच अलसी खाएं और नमक जैतून और खाने का सोडा 1-1 चुटकी पानी मिलाकर ये पानी पी लिया करें। तो ये स्किन एलर्जी, खुजली या स्किन से ताल्लुक़ रखने वाले कोई रोग जैसे मुहासे, दाने निकलना, सोराइसिस, और ये इन सब के साथ खून को भी साफ़ करता है। कई बार हमें खुजली खून की गर्मी से या पेट की गर्मी से होती है, तो ये पेट और खून को भी साफ रखता है। हकीम साहब, बात करना चाहूँगी लकवे को लेकर। ये परेशानी एक तो हो क्यों जाती है, और कई बार हम देखते हैं कि व्यक्ति जैसे सो रहा है, सोते सोते बॉडी के किसी पार्ट पे एकदम से लकवा मार जाता है, ऐसा क्यों, और इसके लिए क्या कुछ नुस्खे हो सकते हैं? देखिए, ज़्यादातर तो ये रोग बड़ी उम्र वालों को होता है। बहुत कम ऐसा होता है कि किसी कम उम्र के शख्स को ऐसा हुआ हो। होता तो है लेकिन बहुत कम। लेकिन इसकी वजह बस वही है कि हमारे दिमाग जिसे कहते हैं, उसमें सारा कंट्रोल है। ये कंट्रोल इतना ज़बरदस्त है कि इतनी बारीक बारीक नसें ही नसें हैं दिमाग में, वो पूरा एक जाल है। और इतनी बारीक नसें हैं, उनमें खून भी चाहिए बहुत पतले किस्म का, जो आसानी से उससे गुज़र सके, बह सके। तो बड़ी उम्र वालों को ये तकलीफ़ 40-45 साल के बाद शुरू होती है। कुदरती एक सिस्टम है कि हमारा खून गाढ़ा होने लगता है कुदरती तौर पर, और हम इसका ख्याल नहीं करते कि खून गाढ़ा होने की उम्र में हम ऐसी कुछ ग़िज़ाएँ या दवाएं खा लिया करें, या अपना भोजन ऐसा खाया करें जिससे खून पतला ही रहे। तो 40-45 साल के बाद, क्योंकि प्राकृतिक तौर पर खून गाढ़ा होता है हर व्यक्ति का, तो वो खून हमें 2 जगह परेशान करता है, एक दिल में और एक दिमाग में। अगर वो खून जो मोटा हो गया, अगर दिमाग में कहीं फंस गया
चर्बी मिला हुआ खून, मोटा खून, तो फालिज, पैरालिसिस जिसे कहते हैं। और अगर दिल में वो चर्बी जमनी शुरू हो गई और दिल की रगों में चर्बी जमा हो गई तो वो हमारा हार्ट ब्लॉकेज कहलाता है, जिससे हमें हार्ट अटैक भी आता है। फिर ब्लड प्रेशर ऐसे शख्स को रहने लगता है जिसका खून में कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा हो। और सारी बीमारियां इसी उम्र में, 4-5 बीमारियां देखिए इसी उम्र में आने को बिल्कुल तैयार बैठी है हर शख्स के लिए। उसमें एक थायराइड, एक कोलेस्ट्रॉल, एक ब्लड प्रेशर, एक हार्ट ब्लॉकेज, एक ब्रेन हेमरेज, ये 4, और डायबिटीज़। अगर ये चाहते हैं कि इन रोगों में से किसी से भी आप आसानी से बच सके और सेहतमंद जिंदगी गुजार सके, तो एक चुटकी असली नमक जैतून, एक चुटकी, ये चुटकी है, और एक चुटकी आपके किचन में जो खाने का सोडा है, पानी में मिलाकर रोगी दिन में 2 बार लें, खाने से पहले या बाद में। और निरोगी लोग यही चाहते हैं ये बीमारियां ना हो, वो 1 बार ले लिया करें, हम सेहतमंद जिंदगी गुजार सकते हैं। छत्तीसगढ़ से हैं सरोज जी, स्वागत है आपका। घुटनों के लिए मैं गोंसिया का ऑर्डर करी हूँ सर, उसको थोड़ा बता दें कि गोंसिया को कैसे लेना है, क्योंकि मेरे एक पैर में बहुत तकलीफ है, मुड़ता नहीं है मेरा पैर। ठीक है मैम। गोंसिया का लेने का तरीका ये है कि ये रॉ मटेरियल है और इसको पाउडर बना लें, और आधा ग्राम सुबह लें, आधा ग्राम शाम, खाने के बाद दूध या पानी से लिया जा सकता है। ये किसी भी किस्म के दर्द, चाहे कमर में हो या घुटनों में हो, पिंडलियों में, थाइज में, पैरों में, मोंढे में, गर्दन में, कोहनी में, ये तमाम दर्दों की दुनिया का बेहतरीन रॉ मटेरियल कहलाता है अगर असली मिल जाए। नकली बहुत मिलता है, असली लेंगे तो फ़ायदा उठा सकते हैं। उषा पालीवाल जी हैं दिल्ली से, स्वागत है आपका। एक तो मेरी पोती है 3 साल की, वो उसको कब्जी इतनी रहती है कि वो 3-3, 4-4 दिन पॉटी नहीं जाती है। हाँ ठीक है। और बुखार भी जल्दी जल्दी आ जाता है। और दूसरा क्वेश्चन है, मेरी बेटी है निशा, उसका खाना खाती है, हजम नहीं होता, पता नहीं, वो कह रही है कि मेरा पेट फूलता है और जी दिल घबराता है। हाँ ठीक है। निशा की उम्र क्या होता है? निशा जी की उम्र कितनी है? 32 साल। 32 साल। तो ये जो बच्ची है छोटी, जिसको कब्ज रहता है, तो बहुत छोटी बच्ची है, ये दूध जरूर पीती होगी, तो बादाम का तेल, वो जिस सूरत में भी दुद्धि से दूध पीती हो या गिलास से, बादाम का तेल 1 चम्मच उसमें डाल के इस तरह पिलाया करें दूध। दिन में 1 बार देना शुरू करें और कई दिन तक 1-1 चम्मच, छोटा चाय का चम्मच जो टीस्पून कहलाता है, वो मिलाकर पिला दिया करें और हफ्ता 10 दिन इंतज़ार करें, तो उसमें कुछ ना कुछ आसानी उनके होने लगेगी। नहीं हो तो फिर 1 चम्मच शाम को भी डाल के दे सकते हैं। ये बच्चे का इलाज है। और आजकल बच्चों को टाइफाइड भी हो जाता है, जिसकी वजह से ये परेशानी होती है, तो आपका कोई फैमिली डॉक्टर हो, उनसे भी उनको दवाएं साथ में दे सकते हैं। बहुत छोटे बच्चे हैं, इसका बहुत ख्याल रखिए, नहीं तो ये कमज़ोर रह जाएगी बच्ची। जिसका पेट फूल जाता है बच्ची का, यंग बच्ची है, उनके लिए एक नुस्खा बना लीजिए, और वो ये है अलसी। आप ज़रूर जानती होंगी पालीवाल जी, अलसी 100 ग्राम लें और सौंफ 100 ग्राम और धनिया 100 ग्राम,
अलसी, सौंफ और धनिया 100-100 ग्राम लेकर इनका पाउडर बना लें। और नमक जैतून आता है एक, जो संसार का सबसे विशेष नमक है। ये स्वाद में नमकीन नहीं होता। तो नमक जैतून 1 या 2 चुटकी पानी में मिला दें और इस पानी से अलसी, धनिया और सौंफ का पाउडर जो आपने बनाया 1 चम्मच खिला के ये पानी पिला दिया करें दिन में 2 बार उस बिटिया को, तो उसको भी फ़ायदा होना मुमकिन है।